हाय फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग वीडियो। स्वागत है दोस्तों और एक नए ब्लॉग वीडियो में। दोस्तों आज 2 अक्टूबर 2025। आज दोस्तों विजयदशमी का दिन है, दशहरा, जो रावण के पुतले का दहन होता है इस दिन। तो दोस्तों आज के दिन इतनी बारिश हो रही है सुबह से ही हमारे शहर में। और आप भी कमेंट में बताएं कि 2 अक्टूबर 2025 को कहाँ कहाँ बारिश हुई है। तो दोस्तों आज रावण के पुतले का दहन है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब